So hey guys, welcome back to AGCuber YouTube channel. So guys, आज मैं आपके लिए ऐसी ट्रिक लेके आया हूँ जिससे आप 22 रूबिक्स क्यूब को इन जस्ट 1 सेकेंड में सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो गाइज, आज मैं आपके जो ट्रिक लेके आया बहुत ही मस्त है, इसीलिए गाइज आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो गाइज 2 into 2 रूबिक्स को 1 सेकंड में सॉल्व करेंगे। फर्स्ट आपको टॉप प्लेन है वाइट, फ्रंट प्लेन ग्रीन और राइट साइड में रेड, और आपका जो पूरा 2x2 रूबिक्स क्यूब होना चाहिए सॉल्व। तो गाइज जो स्क्रैम्बल फॉर्मूला है आपको ऊपर दिख रहा होगा, यू प्राइम आर यू प्राइम आर प्राइम यू प्राइम आर प्राइम यू प्राइम एफ आर यू आर। सो गाइज अब तक स्क्रैम्बल करने के बाद आपको जस्ट वाई मूव लेना है। क्या मूव गाइस? वाई मूव। ठीक है, वाई मूव लेने के बाद आप देखेंगे कि यहाँ पे देखिए बॉटम पे एल बना हुआ है, ठीक है, और इसका जो एक पीस है वो अपने लेफ्ट साइड में। यहाँ पे जो एल्गोरिथम लगता है, इन जस्ट 4 मूव्स है, चार मूव से आप पूरा रूबिक्स को सॉल्व कर गए। तो क्या रूबिक्स को आपको ऊपर दिख रहा होगा, आर यू प्राइम आर प्राइम यू टू। सो गाइस देखिए रूबिक्स क्यूब पूरा सॉल्व हो गया। चलिए आपको जल्दी से इसका परफॉर्मेंस दिखा देंगे। यू प्राइम आर यू प्राइम आर प्राइम यू प्राइम आर प्राइम यू एफ आर यू आर। सो गाइस ये ले अपने वाई मूव, जस्ट आर यू, देखिए सॉल्व हो गया। चलिए मैं आपको एक बार टाइमर पे दिखा देता हूँ। ये देखिए गाइस, इन जस्ट 1 सेकेंड में सॉल्व हो गया। सो गाइज अगर आपको वीडियो का अच्छा लगा प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर सब्सक्राइब करना। मिलते गाइज नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।